गए यार इन्हों पेट्रोल ना मार बरादे ना मार पेट्रोल खाली पानी मार ला पेट्रोल उस जगह पे सही होता है जिससे जैन शैन लगने हो सिलिकॉन लगनी हो यार मैं कहता पानी मार दे ओके मेरे साहब कहते पेट्रोल का ज़्यादा की जा रहे हो पानी ना निकल जाती आवे कटरे दे कोल पैलेट दे अपने खड़ा करके ते पानी मार दे यार तू ला सकते बोलते को तो चले गई ये इतने तो नहीं बड़ी बेस्ट जगह पे आकर तू है ना तू इधर आ जा मैं उधर चल जाना वो सेका पे नहीं सारे तो थले पहले ही बाले रख लिए कि इतने ही चाहिए काहदे लई बाले रखने यार तेन घुमाना ने आगे तो सीधे जाना किथे सीधा मध्य क्लास में जाना मैं तो देखिए भी कुछ नहीं मैं कहना पहले केम विच पा लिए जेड़े शायद पानी में पौधा है और टाकी तोड़ ना देंगे बच गई मैं किन्नी जगह तेन दी इधरों वेख किन्नी जगह नहीं मैं हाथ अगली साइड से पाया हलो ओनू दसो लन मंजूर है ये वो चीज़ है दादी हाँ मेरा नहीं है तू है मेरा नहीं तो मैं तो चले घर
ਥੋੜੀ ਰਹਿ ਗਈ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਰੱਖ ਨਾ। ਲਾਜ਼ਮੀ ਇੰਨਾ ਵਜ਼ਨ ਚੱਕ ਕੇ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕਿੰਨੇ ਸਿੱਧਾ ਕਰਨਾ। ਕਰ ਲੈ ਹਮ ਕੋਲ ਸਿੱਧਾ ਫਿਰ ਨਾ ਆ ਗੁਲਗੁੱਤੂ ਹੀ ਬਾਹਰ ਆ ਗਈ। ਕਹਿੰਦੀ ਇੱਥੇ ਟਾਈਮਿੰਗ ਟੋਮਿੰਗ ਕਰ ਲੈ ਫਿਰ ਨਾ ਕਹੀਂ ਤੇ ਨੀਮਾ ਕਰ ਓਹੋ ਇਹ ਕੀਤਾ ਜੀ। ਪਿੱਛੇ ਜਾਣੀ ਮੇਰੇ ਹਾਲ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਚਲਾ ਦੇ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਕਰੰਟ ਨੂੰ ਘੁਮਾਉਣਾ ਨਾ ਹਜੇ। क्रैंक टॉप ते ना इस टाइम ਬੋਲਟ ਫੜ ਆ ਵੀ ਬੋਲਟ ਫੜਿਆ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ਲਾ ਵਿੱਚ ਬੋਲਟ ਫੜੇ ਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ। ਇਹ